सवाल नंबर 1, किस नबी का खतना 80 साल की उम्र में हुआ था? आपके ऑप्शन है ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का, बी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का, सी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का, डी हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम का। और इसका सही जवाब है बी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का। सवाल नंबर 2, जन्नत का दरवाज़ा सबसे पहले कौन खोलेगा? आपके ऑप्शन हैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, बी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, सी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, डी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम। और इसका सही जवाब है सी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल नंबर 3, नींद में खर्राटे लेना किस चीज़ की अलामत है? आपके ऑप्शन है ए मौत की, बी बीमारी की, सी गरीबी की, डी जादू की। और इसका सही जवाब है बी बीमारी की। नींद में खर्राटे लेना बीमारी की अलामत है। एक रिसर्च के मुताबिक खर्राटों से हमारी दिमागी सलाहियत मुतासिर हो सकती है। रात के वक्त ऊंची आवाज में खर्राटे लेने से दिमाग को नुकसान हो सकता है। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक सोचने की सलाहियत भी मुतासिर हो सकती है। माहिरीन के मुताबिक खर्राटे लेने के पीछे बहुत सी वजह हो सकती है, जैसे कि मोटापा, उम्र, सांस में खराबी वगैरह। और ऐसी इस्लामिक वीडियो देखने के लिए हमारी वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।